आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक ऐसी रेसिपी जो आपको सर्दी खांसी से लाखों कोसों दूर रहे। तो सबसे पहले उसके लिए हम ये तवे में अजवाइन डाल रहे हैं और फिर उसमें जीरा ऐड करेंगे, थोड़ा सा और। तो ये अजवाइन और जीरा को हम इसमें थोड़ा सा भूनेंगे। बिल्कुल स्लो आंच पे हम इसको भूनेंगे, ज़्यादा हाई फ्लेम में नहीं करेंगे, नहीं तो ये जल जाएंगे। तो अब ये जीरा हमारा चटकने लगा है और ये भुन चुका है, धुआं भी उठने लगा है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको हम बिल्कुल पाउडर के रूप में इसको पीस लेंगे। तो चलिए फिर हम इसका पाउडर बनाते हैं। देखिए हमारा पाउडर ये बन के रेडी हो चुका है और अब हमने गैस पे चढ़ा दी है कढ़ाई। इसमें हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। अगर आपके पास शुद्ध घी अवेलेबल है तो आप घी भी डाल सकते हैं। अब हम थोड़ा सा तेल को अच्छे से गरम करेंगे। देखिए तेल हमारा गरम हो रहा है। तेल गरम हो चुका है और अब हम इसमें ये जो मसाले रखे हुए हैं, जी हमने थोड़ी सी गरी की काट के रखी हुई है, ये थोड़े से ड्राई फ्रूट्स हैं और ये मखाने हैं और ये गुड़ है। अब इसमें हम ये जो ड्राई फ्रूट्स हैं इन्हें हम फ्राई कर लेंगे, भून लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और अब हम डाल रहे हैं मखाने, इनको भी हम इसी में भून लेंगे। देखिए ये जो हमारे किशमिश हैं ये फूल के कैसे गुब्बारे जैसे हो गए हैं। तो मतलब ये अच्छे से हो चुके हैं, फ्राई हो चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच हल्दी। तो चलिए डाल देंगे 1 चम्मच हल्दी पाउडर। और अब हम डालेंगे इसमें ये जो हमने जीरा और अजवाइन का पाउडर बनाया था वो, ये भी हमने ऐड कर दिया है।
अब इसमें हम थोड़ा सा इसे चलाएंगे इसे, और अब हम इसमें डालेंगे ये जो गुड़ रखा हुआ है, ये गुड़ डालने के बाद अब इसमें हम 1 गिलास पानी डालेंगे। 1 गिलास पानी, पाव भर पानी है, इसे हम इसमें डाल देंगे और बस अब हम गैस की आंच को मीडियम कर देंगे और इसे पकने देंगे। और इसे बीच बीच, चलिए देखिए हमारी ये सर्दी खांसी दूर करने की ये रेसिपी हो गई है तैयार, और इससे आ गया है गाढ़ापन। ये आप अपने हिसाब से रख सकते हैं कि आपको कितना गाढ़ा पसंद है। इसे खाने से आपको सर्दी जुकाम खांसी जो भी आपको परेशानी है, दिक्कत है, वो दूर हो जाएगी। ये मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ। चलिए इस रेसिपी को आप ट्राई करिए और चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।